हेलो दोस्तों, तो क्या अगर आपके रॉयल इनफील्ड से भी ऐसे क्लच दबाने पे कच कच करके आवाज़ आता है, जैसा देख सकते हो ऐसा आपको साउंड सुनने को आवाज़ आ रहा हो कच कच, तो घबराएं नहीं। ये कुछ बड़ा मेजर इशू नहीं है, ये काफ़ी छोटा सा इशू है। जैसा कि देख सकते हो ये लीवर पूरा ड्राई हो चुका है यहाँ पे। तो यहाँ पे आपको थोड़ा सा इंजन ऑयल डालना है, और ये जो स्विच देख रहे हो आप नीचे में, क्लच स्विच जिसको हम बोलते हैं, तो इसमें हल्का सा इंजन ऑयल डालना है यहाँ पे। उसके बाद आपका आवाज़ बिल्कुल बंद हो जाएगा। तो कैसा लगा ये छोटा सा इन्फॉर्मेशन, कमेंट में जरूर बताइएगा, और अगर वीडियो अच्छा लगे तो चैनल को सब्सक्राइब भी जरूर करिएगा।